ये देख लो अनिल झा जी, ये अपना किराड़ी में ट्रैक्टर चल रहा है कूड़े का। देखो इसमें से आधा से ज़्यादा माल तो गिरता हुआ जा रहा है रास्ते में। ऐसे में बताओ क्या करना है। विधायक जी, आप गली गली घूमते हो, आप एक बार मुबारकपुर रोड का हाल देख लो, कितना बुरा हाल हो रखा है, पानी पूरे में भरा हुआ है। और ये देखो कूड़े की सफाई किस तरीके से की गई है। तो आपसे अनुरोध है भाई कि जो भी ये कूड़ा ऐसा ले जा रहा है, इस पर कृपया कुछ ना कुछ डलवा के ले जाओ भाई। आधे से ज़्यादा ट्रैक्टर तो रास्ते में ही खाली करवा दोगे आप।